गुड मॉर्निंग बेटा, लेट्स कंटिन्यू विद द एक्सरसाइज 9.1। यस्टरडे वी हैव डिस्कस्ड क्वेश्चन नंबर 10 टू 13। नाउ लेट्स स्टार्ट विद क्वेश्चन नंबर 14। दिस क्वेश्चन नंबर 14 इज सिमिलर एज क्वेश्चन नंबर 6। ओके, सो लेट्स स्टार्ट विद क्वेश्चन नंबर 14। Question number 14, figure is given to you. Now in this, a girl is standing here whose height is 1.2 meter tall. And the height of the balloon is, balloon or parachute whatsoever is given, it is 88.2 meter. This angle is given as 1.2 meter tall spots a balloon moving with a wind in the horizontal line at a height of 88.2 meter from the ground. The angle of elevation of the balloon from the eyes of the girl at an instant is 60. The girl is standing here and the balloon is here at this position and the angle is 60 degree which is given. Now the balloon is moving with the wind and after some time the balloon has shifted to this position and the angle has changed to 30 degree. This angle is your 30 degree. It is given in the question. Earlier the angle was 60. Now the balloon has changed the position and the angle has changed from 60 to 30. Jitna gap pe jayega, angle less hota jayega, to angle reduce ho gaya 30 pe. Now the height of this balloon is same. The balloon is still moving at the same height, but the angle has just. Now the total height of the balloon is 88.2. This is the height of the girl. If I write A, B, C, D, E, F, G, H. Now BF is 1.2 height of girl. EH is your 88.2. Can we find ED? Can we find ED by subtracting 1.2 from this complete? 88.2 minus 1.2, that is 87 meter. This is the height of this triangle. If this is 87, this is 87, this will also be 87. Now consider the right triangle and you have to find the distance traveled by the balloon. Pehle balloon yahan par tha, ab balloon yahan chala gaya. Toh apne AE find karna hai. Aur AE iske equal hai CD. To find AE, or you can say CD. You have to find this. Now, consider the triangle. In triangle ABC, ABC, tan 60 is perpendicular upon base, that is 87 upon this BC. This is your root 3. Cross multiply this. BC is equal to 87 by root 3. You can rationalize it. This is 87 root 3 upon 3, that is 29 root 3. Now, let's consider the another triangle. In triangle BED, tan 30 is equal to
perpendicular upon base, that is 87 upon BD. That is 87 root 3. We have got the complete base BC. BD we have got, BC we have got. Now we want to find CD, that is the distance traveled by the balloon. So we will subtract BD minus BC. 87 root 3 minus 29 root 3, that is 58 root 3 meter. So the distance traveled by balloon is 58 root 3 meter. Yes, Arshin. Morning, ma'am. Ma'am, please, मेरे को ये वाला question दोबारा explain कर दो figure के साथ. आपके पास ये यहाँ पे एक girl है, यहाँ पे balloon था पहले. जब उसकी eyes से angle बन रहा था, that is 60 degree. अब वो बैलून यहाँ चला गया, उसकी पोजीशन शिफ्ट हो गई. तो जितना चीज गैप पे जाती है उतना एंगल रिड्यूस होता जाता है. जितने पास जाते हैं एंगल इंक्रीज होता है, जितना गैप पे जाते हैं एंगल डिक्रीज होता है. तो ये बैलून यहाँ से यहाँ शिफ्ट हो गया तो उसका एंगल 30 बन रहा है. अब आपके पास एक ट्राइंगल तो ये फॉर्म हो रहा है, इसने पाइथागोरस थ्योरम लगानी है. टोटल हाइट थी बैलून की फ्रॉम द ग्राउंड 88.2. ये हाइट ऑफ द गर्ल थी 1.2, ये भी 1.2 होगी. आपने कंप्लीट में से ये 1.2 माइनस कर दिया, ये 87 आ गया. ये 87 है तो ये भी 87 है. पहले स्मॉल ट्रायंगल में पाइथागोरस थ्योरम लगाई है, एंगल के सामने वाली साइड परपेंडिकुलर, ये बेस. मैंने बीसी की जगह पे बीसी लिख लिया, आप चाहो तो एक्स सपोज कर. फिर आपने बड़े वाला ट्रायंगल लेना है बीईडी, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, दैट इज बीडी. ठीक है, ये कंसीडर करना है, उसको सॉल्व कर लेना है. देन यू विल गेट द कंप्लीट बेस बीडी. BD we have got, and this small, in this small triangle we have got the base as BC. अब आपने ये बताना है कि बैलून ने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया था, that is your CD. और CD किसके इक्वल है, AE के. तो अगर आप इस कंप्लीट BD में से ये रिमूव कर दो तो आपके पास CD आ जाएगा. तो मैंने लिखा है CD is equal to BD minus BC. Okay? तो ये माइनस करके आपके पास ये आंसर आ जाएगा. Next question is completely different. We haven't discussed this sort of question in this chapter. So it's very important from exam point of view because it can include the concept of distance time. So it's very, very, very important. Exam mein aata hai is type of question. Now the question number 15 is, in question number 15, listen to me carefully. A straight highway leads to the foot of the tower. Ye tower hai. ये हाईवे, ये टॉवर से आप, इस हाईवे से आप टॉवर की तरफ मूव कर रहे हो. ए मैन स्टैंडिंग एट द टॉप ऑफ द टॉवर ऑब्जर्व्स अ कार एट द एंगल ऑफ डिप्रेशन ऑफ 30 डिग्री व्हिच इज अप्रोचिंग द फुट ऑफ द टॉवर विद द स्पीड. ये कहते हैं यहाँ पे अभी कार 30 डिग्री का एंगल बन रहा है. ये कार 6 सेकेंड्स के बाद, 6 सेकेंड्स का टाइम लेके इसका एंगल चेंज हो गया 60. ये कार यहाँ थी, यहाँ मूव होके यहाँ आ गई, 60 डिग्री का एंगल चेंज हो गया.
इसने यहाँ टाइम लिया 6 सेकेंड्स का, ठीक है। नाउ फाइंड द टाइम टेकन बाय द कार टू रीच द फुट ऑफ द टावर। आपने ये बताना है ए बी सी डी। अभी कार डी पे थी, सी पे आ गई, सी से बी पे आने में उसे कितना टाइम लगेगा, आपने ये वाला टाइम फाइंड करना। इसका टाइम आपको गिवन है 6 सेकेंड्स, लेकिन आपने ये वाला टाइम फाइंड करना है हाउ मच टाइम द कार विल टेक टू मूव फ्रॉम सी टू द फुट ऑफ द टावर। टाइम यू हैव टू गिव। टाइम का कंसेप्ट है, अभी तक जितने भी क्वेश्चन हमने किए हैं, हम यहाँ पे बी सी फाइंड कर रहे हैं तो वो डिस्टेंस था, सी डी फाइंड कर रहे हैं तो वो डिस्टेंस था, इस बार टाइम भी दे रखा है। तो आप यहाँ पे जब स्टार्ट करोगे, सबसे पहले आपके पास जो हाइट ऑफ द टावर है दैट इज नॉट गिवन, दैट यू विल टेक एज एच, इसको ले लो एच। लेट हाइट ऑफ टावर बी एच मीटर। हाइट आ गई एच मीटर। यहां पर अब हमने क्या करना है, जो कार है उसकी स्पीड सपोज करनी है, क्योंकि स्पीड डिस्टेंस का कंसेप्ट है। लेट एक्स बी द स्पीड ऑफ कार। लेट एक्स बी द स्पीड ऑफ द कार। हमने यहां सपोज कर लेते हैं कि यहां पे टी सेकेंड्स का टाइम लगेगा। लेट कार विल टेक टी सेकेंड्स टू कवर बी सी डिस्टेंस, टू कवर डिस्टेंस बी सी, ओके। ये आपने, अब यहां देखो स्पीड आपने सपोज कर ली, टाइम आपने ले लिया, ये वाला टाइम गिवन था। अब हम यहाँ पे डीसी डिस्टेंस बता सकते हैं। डीसी इज द डिस्टेंस, डिस्टेंस होता क्या है, डिस्टेंस क्या होता है, स्पीड इनटू टाइम। स्पीड कितनी है एक्स, यहाँ पे टाइम कितना लग रहा है 6, तो ये बन गया 6x। ये डिस्टेंस कितना हो गया, टाइम लग रहा था 6 सेकेंड्स का, ये डिस्टेंस कितना हो गया 6x। फिर से सुनो, हाइट ऑफ द टावर को x सपोज कर लिया, ये डिस्टेंस आपने फाइंड करना है कि BC डिस्टेंस कवर करने में कितना टाइम लगेगा। हमने जितना भी टाइम, जो कार है जिस टाइम से चल रही है वो टी सेकेंड्स के अकॉर्डिंग चल रही है, यहाँ पे 6 सेकेंड का टाइम लगा था, स्पीड एक्स है, तो स्पीड इंटू टाइम विल गिव यू डिस्टेंस, तो हमने डिस्टेंस DC निकाल दिया। ऐसे ही BC डिस्टेंस निकाल सकते हैं। BC कैसे आएगा, BC इज इक्वल टू स्पीड इंटू टाइम। टाइम कितना लग रहा है टी सेकेंड, डिस्टेंस स्पीड कितनी है एक्स, तो यहाँ टाइम लगेगा 6 TX। यहाँ कितना टाइम, यहाँ पे कितना डिस्टेंस कवर होगा TX। यहाँ पे टाइम गिवन था, यहाँ टाइम गिवन नहीं है, लेकिन स्पीड तो सेम है ना, एक ही कार है, सेम स्पीड से चल रही है, ठीक है। यूनिफॉर्म स्पीड क्वेश्चन में दिया हुआ है, दैट्स व्हाई वी आर टेकिंग सेम स्पीड। ये आपके पास आ गया डिस्टेंस कवर्ड, ये भी डिस्टेंस कवर्ड आ गया। अब आपने सेम, ये हमने सबसे पहले इसलिए फाइंड किया है क्योंकि आपको क्वेश्चन में जो है वो डिस्टेंस के अकॉर्डिंग परपेंडिकुलर अपॉन बेस लेती हो। बेस क्या है, इसकी लेंथ, और लेंथ कहाँ से आएगी, डिस्टेंस कवर से, इसलिए हमने ये लिया। अब हम ट्रायंगल कंसीडर करेंगे, और ट्रायंगल कंसीडर करके आपके पास यहाँ से आप जो भी आपने फाइंड करना है फाइंड कर लेंगे। इन ट्रायंगल एबीसी टैन 60 इज इक्वल टू परपेंडिकुलर अपॉन बेस √3। परपेंडिकुलर कितना है एच, बेस कितना है टी एक्स, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो √3 TX। ये आ गई आपकी फर्स्ट इक्वेशन। अब सेकेंड ट्रायंगल कंसीडर कर लेंगे। इन ट्रायंगल ए डी बी टैन 30 इज इक्वल टू परपेंडिकुलर अपॉन बेस 6x + TX, 1/√3 इज इक्वल टू एच, एक्स कॉमन ले लो 6 + T। क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेते हैं इसे, एक्स 6 + T इज इक्वल टू √3। अब एच की वैल्यू कितनी है, एच की वैल्यू यहां पुट कर देते हैं, फ्रॉम वन एक्स टाइम 6 + T इज इक्वल टू √3 TX into √3। ये क्लियर है,
मैंने एच की वैल्यू लिख दी, ये रूट थ्री सेम, रूट थ्री इंटू रूट थ्री थ्री, एक्स से एक्स कैंसिल, सिक्स प्लस टी इज इक्वल टू थ्री टी, सिक्स इज इक्वल टू थ्री टी माइनस टी दैट इज टू टी, टी कितना आ गया थ्री, और हमने टी सपोज क्या किया था, टाइम टेकन टी सेकेंड्स टाइम टेकन टू कवर बी सी, सो कार विल टेक, आई थिंक सिर्फ टाइम ही कैलकुलेट करना था, हाँ जी, कार विल टेक थ्री सेकेंड्स टू मूव फ्रॉम सी टू बी, तो आपके पास ये डिस्टेंस कवर्ड आ गया, डिस्टेंस कवर्ड इन थ्री सेकेंड्स, ये डिस्टेंस कवर है बी सी इन थ्री सेकेंड्स, यस अरमान, मैम x कट कैसे हो गए, क्योंकि एक साइड वो मल्टीप्लाई हो रहा है, एक साइड वो ऐड हो रहा है, कहाँ ऐड हो रहा है बेटा, ये मल्टीप्लाई, ये देखो ना कॉमन ले लिया, कॉमन में क्या होता है, मल्टीप्लाई होता है डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी से, यस मैम, एक मिनट अरमान मेरी बात सुनना, यस मैम, ये जो चांद है आपकी क्लास में, यस, ये फेक एंट्री है, यस, कितने चांद है क्लास में, एक ही है, एक ही है मैम, जैसे ही चांद का नाम लिया उसी टाइम चला गया, नहीं बाकी क्लासेस में भी आता है ऐसे ही, यस, और ये ज्योत स्वरूप, ये तो मैम अपनी क्लास का ही है, चार चार नेम से एंटर करता है ये, draw the figure of the next question, next question number 16, the angle of elevation of the top of the tower from two points at a distance of 4 and 9 from the base of the tower in the same straight line are complementary, prove that the height of the tower is 6, a b c d, aapke paas टॉवर गिवन है दैट इज ए बी, उसकी हाइट प्रूव करनी है कि उसकी हाइट जो है 6 है, टू प्रूव क्या प्रूव करना है, हाइट ऑफ टॉवर इज 6 मीटर, ये प्रूव करना है, ठीक है, ये टू पॉइंट्स है, ये जो पॉइंट पे एंगल है ये कॉम्प्लीमेंट्री है, लेट वन एंगल बी थीटा, अगर एक एंगल थीटा है तो दूसरा क्या होगा 90 माइनस थीटा, क्योंकि कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स का सम क्या होता है 90, कॉम्प्लीमेंट्री का सम क्या होता है 90, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स का सम 90 होता है, अगर एक एंगल थीटा है तो दूसरा 90 माइनस थीटा होगा, इस पॉइंट का डिस्टेंस जो है 4 है और इस पूरे पॉइंट का जो डिस्टेंस है वो 9 है फ्रॉम दिस बेस ऑफ द टावर, BC is equal to 4 meter, BD is equal to 9 meter, let complementary angles be theta and 90 minus theta. Now let's start with the triangle. In this triangle, इसको height को h ले लिया हमने, tan theta is equal to perpendicular upon बेस, तो ये आपके पास फर्स्ट इक्वेशन आ गई, मैं क्रॉस मल्टीप्लाई नहीं करी बिकॉज द वैल्यू ऑफ थीटा इज नॉट नोन, सो वी कांट यूज ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल, सो लीव इट हियर, कंसीडर व्हाट वी हैव डन इज दिस, वी हैव डन इन ट्रायंगल एबीसी, इन ट्रायंगल, नाउ टेक द बिगर ट्रायंगल, वेट, इन ट्रायंगल एबीसी tan theta is equal to h by 4, this is your equation number 1, in triangle ABD tan 90 minus theta is h by 9, tan 90 minus theta is cot theta
दैट इज एच बाय नाइन. टेन थीटा इज एच बाय फोर, कॉट थीटा इज एच बाय नाइन. दिस इज योर इक्वेशन नंबर टू. नाउ मल्टीप्लाई दीज टू इक्वेशन, मल्टीप्लाई वन एंड टू. tan theta into cot theta is equal to h by 4 into h by 9. Left multiplied with the left side, right hand side will be multiplied with right. This is tan theta. Cot is the reciprocal of tan. So I am writing 1 by 10. This is tan square by 9 fours are 36. Is it okay? Now tan will cancel out h square by 36 cross multiplied. H square is equal to 36. H is equal to plus minus 6. Height cannot be negative. Therefore, height of the tower is 6 meter. Arpit. Arpit, on your video first. So height of the tower cannot be negative. So here we have got height as 6 meter. Yahi prove karna tha aapne ki height of the tower 6 meter. Now let's start with chapter number 5. Arithmetic progression. What do you mean by arithmetic progression? Now, firstly, I'm giving you a few examples, then we will come to the conclusion of arithmetic progression. Now, if I write 1, 2, 3, 4, and so on, how we can say that this is your arithmetic progression? It is a sequence, it is a series. How can we say that? Look here, this is first term, this is second, this is third, this is fourth. If you minus second term from first, answer is 1. थर्ड में से सेकंड को माइनस करते हो आंसर आ रहा है 1. फोर्थ टर्म में से थर्ड को माइनस करते हो आंसर आ रहा है फिर से 1. आप देख रहे हो सब केसेस में जो डिफरेंस ऑफ द टू नंबर है वो सेम आ रहा है, दैट इज 1. तो जब भी आपके पास सेकंड टर्म और फर्स्ट टर्म का डिफरेंस, थर्ड और सेकंड का, फोर्थ और थर्ड का डिफरेंस सेम आएगा, इस केस में हम ये कह सकते हैं कि ये अर्थमेटिक प्रोग्रेशन है. इसका मतलब अर्थमेटिक प्रोग्रेशन जो है वो एक तरह की लिस्ट ऑफ नंबर्स है जिसमें क्या करते हैं कि जो डिफरेंस है अगर आप फर्स्ट नंबर में ऐड करो तो आपको सेकंड मिल जाएगा, फिर ये डिफरेंस जो वन है आप सेकंड टर्म में ऐड करो टू प्लस वन थ्री बन जाएगा, फिर डिफरेंस इसमें फिर से ऐड करो फोर्थ टर्म बन जाएगी, आप इसमें फिर वन ऐड करो नेक्स्ट टर्म बन जाएगी फाइव, फाइव में फिर डिफरेंस ऐड करो सिक्स. तो इस तरह से आपके पास एक सीरीज जो बनती है, लिस्ट ऑफ सीक्वेंस बनती है, दैट इज नोन एज अर्थमेटिक प्रोग्रेशन. नाउ see one more example. 100, 70, 40, 10 and so on. मैंने एक और example लिखा है. First term है, second, third, fourth. Second term minus first term. अभी मैं आपको ये भी बताती हूँ कि मैंने ऐसे क्यों लिखा है. Minus 30 आ गया. Third term A3 minus A2. A1 means first term, A2 means second term. A3 means third term. Third term minus second term. 40 minus 70 is minus 30. A4 minus A3. Fourth term में से इसको minus करेंगे. आपके पास answer आएगा minus. Can you see this? That the difference in all the three cases are same. इसका मतलब अगर आप first term में ये minus 30 plus करते हो तो 70 मिलेगा. 70 में ये difference plus करते हो तो 40 मिलेगा. 40 में difference add करते हो 10 मिलेगा. 10 में फिर से डिफरेंस ऐड करोगे माइनस माइनस क्या आ जाएगा, माइनस 30 ऐड करोगे क्या आ जाएगा, माइनस 20 आ जाएगा. फिर माइनस 20 में फिर माइनस 30 ऐड करोगे माइनस 50 आ जाएगा. तो आपकी ये सीरीज बन जाएगी. सो द राइट डाउन ये यहाँ लिखा हुआ है पेज नंबर 95 पे, ये जो बोल्ड में लास्ट में दिया हुआ दैट यू विल राइट. पहले आप ये एग्जाम्पल लिखोगे, उसके बाद आप लिखोगे एन अर्थमेटिक प्रोग्रेशन इज अ लिस्ट ऑफ नंबर्स in which the each term is obtained by adding a fixed number to the preceding number. ये जो number है ना fixed number minus 30 minus 30 minus 30, this is known as the fixed number and that is called common difference.
When you add this common difference to the preceding term, you will get the next term. When you add this difference to the preceding term, you will get the next term. Preceding मतलब अगर आप fifth number के term निकाल रहे हो, fourth वाले में add करनी है. Seventh number के term निकाल रहे हो, तो sixth में add करनी है. You will add this common difference to the preceding term that will give you a list of number, and that list of number is called the arithmetic progression, and this will only happen for the starting from the second term. Because the previous term is not given, so you can't obtain the first term. So first term will always be given. Agar first term nahi di hogi to kuch aur diya hoga. So list of numbers banane ke liye aapko first term chahiye aur difference to chahiye hi chahiye. So first term hai, then you can start. So the fixed number is can be positive, it can be negative, or it can be zero also. Theek hai? Like main example likhti hu, 2, 2, 2, 2. इन दोनों का डिफरेंस जीरो, इन दोनों का डिफरेंस जीरो, इन दोनों का डिफरेंस जीरो. तो डिफरेंस तो सेम है ना, तो इसका मतलब ये भी अर्थमेटिक प्रोग्रेशन की नंबर सीरीज है. Is it okay? So you will write these two things that is given on page number 95. Last two lines ये लिखोगे, ये example दोगे आप, इसके बाद next देखो. अगर मैं आपसे कहूँ numbers की बजाय आपकी first term A है, first term आपकी A है, और common difference जिसको ये फिक्स्ड टर्म कह रहे हैं वो डी है, तो हम सीरीज बना सकते हैं, सीरीज फॉर्म कर सकते हैं. फर्स्ट टर्म ए है, ए वन आपका फर्स्ट टर्म है ए, ए टू क्या होगा, फर्स्ट प्रीसीडिंग टर्म में डी ऐड करना. थर्ड टर्म क्या होगी, प्रीसीडिंग टर्म में डी ऐड करना. Are you getting me? तो जो सीरीज है ये कब फॉर्म होती है, जब आप प्रीसीडिंग टर्म में डिफरेंस कॉमन डिफरेंस ऐड करते हो. फर्स्ट टर्म सेम रहेगी, इसमें डी ऐड किया सेकेंड टर्म बन गई, इस सेकेंड टर्म में फिर से डी ऐड किया थर्ड टर्म बन गई, फोर्थ टर्म निकालनी है, प्रीसीडिंग टर्म ये है, इसमें डी ऐड करना है, क्या बन जाएगा ए प्लस थ्री. तो इसका मतलब आपकी सीरीज बन गई ए, ए प्लस डी, ए प्लस टू डी, ए प्लस थ्री डी, एंड सो ऑन. कैन यू टेल मी द nth टर्म, अगर यहाँ फोर है तो यहाँ थ्री आ रहा है, एक लेस, यहाँ थ्री है तो यहाँ टू आ रहा है, यहाँ टू है तो यहाँ वन आ रहा है, यहाँ n है तो यहाँ, अगर हम nth टर्म की बात करें, nth टर्म की, अगर यहाँ n है तो यहाँ क्या आएगा, n माइनस वन डी. तो आपका फॉर्मूला बन गया a प्लस एन माइनस वन इंटू डी. ठीक है, सो दिस इज ऑल अबाउट द nth टर्म ऑफ एपी. दिस फॉर्मूला यू विल यूज, ये सेम ही है, मैंने दो बार लिखा है, एक बार यहां पुट करके दिखाया, आंसर आ गया, सॉल्व नहीं होता. सो दिस विल बी द nth टर्म ऑफ योर एपी. सो दैट्स ऑल अबाउट द nth टर्म. वी विल डिस्कस द क्वेश्चन बेस्ड ऑन दिस फॉर्मूला टुमारो.